बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। भारतीय फ़ज़ाइया का हेली कॉप्टर तबाह, जनरल बिपिन रावत समेत 13 अफराद हलाक। भारतीय फ़ज़ाइया हेली कॉप्टर तमिलनाडु में गिरकर तबाह हो गए, जिसके नतीजे में जनरल बिपिन रावत समेत 13 अफराद हलाक हो गए। हलाक होने वालों में जनरल बिपिन रावत की अहलिया भी शामिल है। भारतीय मीडिया के मुताबिक हेलीकॉप्टर में भारत के चीफ डिफेंस स्टाफ बिपिन रावत और इनकी अहलिया समेत 14 अफराद सवार थे। 11 अफराद मौके पर ही हलाक हो गए, जबकि 3 जख्मियों का अस्पताल मुंतकिल किया गया था, जिनमें से 2 ने दौरान इलाज दम तोड़ दिया। लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड HS पनाग ने अपने ट्वीट में तस्दीक की है कि बिपिन रावत अब हमारे दरमियान नहीं रहे। जनरल बिपिन रावत मिलिट्री कॉलेज में लेक्चर देने जा रहे थे। कबल जनरल बिपिन रावत की हलाकत या जख्मी होने के हवाले से खामोशी अख्तियार की गई थी। भारतीय मीडिया के मुताबिक इंडियन एयरफोर्स हेलीकॉप्टर का पेंटर फ़ज़ाई अड्डे से आर्मी डिफेंस सर्विस कॉलेज जा रहा था। तमिलनाडु में कनवर के करीब गिरकर तबाह हो गया। भारतीय फ़ज़ा ने हादसे की तस्दीक के लिए इंक्वायरी कमेटी तश्कील दे दी है। सोशल मीडिया पर वायरल होने वाली वीडियो में दिखाया जा सकता है कि हेलीकॉप्टर एक कॉलेज के नज़दीक घने जंगल में इलाके में गिरकर तबाह हुआ, जिससे निकलने वाली आग की बुलंद शोलों को बुझाने की कोशिश की जा रही है।